أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران الإسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں, مہینے کا پہلا جمعہ اللہ کے فضل و کرم سے میرا یہاں آنا تقریباً 2-3 سال سے جاری و ساری ہے, اور اس جمعہ کو بعد نماز عشاء بھی ایک پروگرام لوگوں کی افادیت کے خاطر رکھ لیا جائے. یہ اسی دن سے شروع ہوا جس دن سے میرا یہاں آنا شروع ہوا. کبھی کبھار بعض اور پروگرامز کی وجہ سے تھوڑی مدت لمبی ہو جاتی ہے, اور ویسے بھی رمضان المبارک میں نہیں نکلتا ہوں کہیں, تو اس رمضان المبارک کے بعد یہ ہماری پہلی بیٹھک ہے. اب انسان کے اپنے خیالات کے اعتبار سے خواہ کتنا بھی زور شور ذوق شوق سے آپ لوگوں کے سامنے باتیں رکھی جائیں, لیکن جب ایک گیپ ہوتی ہے نا تو انسان سست پڑ جاتا ہے. اس کا نظارہ ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے آج. تو انشاءاللہ آگے تسلسل قائم رکھنے کی کوشش کریں گے ہم, لیکن متفرق عنوانات پر بیان کر دینا اور اس کو آپ اخذ کر لینا بہت آسان بات ہے, جو کہ میں اس سے پہلے کر رہا تھا. لیکن آج جو پروگرام شروع ہو رہا ہے یہ ایک کنٹینیوس تسلسل, ایک سلسلہ ہے قصص القرآن کے نام سے. میں ذرا اس پر توجہ دلا دوں آپ لوگوں کو, تاکہ جو آئے ہوئے ہیں وہ بھی ایک نیت کر لیں کہ ماہانہ جو پروگرام ہوگا بعد نماز عشاء میں بھی وہی تسلسل کے ساتھ آئیں گے جیسے جمعہ میں آ جاتے ہیں, تاکہ اس کی افادیت آپ لوگوں کے نظر میں ہمیشہ رہے کہ ہمارے پاس زوردار بیانات کو بڑی اہمیت دی جاتی ہے اور عوام بڑی اکٹھا ہوتی ہے, لیکن جتنی اس کے لیے ہوتی ہے اسی کے بالکل برعکس تعلیم و تربیت میں اتنی ہی کم ہو جاتی ہے. تعلیم و تربیت والا معاملہ اگر آ جائے تو ہم سمجھتے ہیں یہ تو کیا ہے جی, یا تو علماء کا کام ہے یا تو بچوں کا کام ہے, ہم جیسے بزنس مینوں کا بزی لوگوں کا کام تھوڑی ہے. حالانکہ یہ بالکل ایک غلط منہج ہے, غلط طریقہ ہے. انسان کو بنانے میں وقتی طور پر زوردار بیانات سے زیادہ سب سے اہم چیز تعلیمی طور پر تربیت اور اس کے علوم کو حاصل کرنا ہے, جو کہ ایک خاص سلسلہ شروع ہو رہا ہے قصص القرآن. اور یہ قصص قرآن کے ہیں, اور قصے کی جمع قصص ہے. قصص قصہ جسے بولتے ہیں نا, اس کی جمع ہے قصص. اور اس سلسلے میں رب العالمین نے جو قرآن میں بیان کیا ہے کیا آپ سمجھتے ہیں بیکار ہوگا؟ جبکہ ہم خود کوئی بیکار بات کرنا پسند نہیں آتے, پسند نہیں کرتے, رب العالمین بیکار بات کریں اور وہ بھی قرآن میں, نعوذ باللہ ثم منع. یہ ایمان بھی نہیں ہے ہمارا, ہمارا ایسا رکھنے سے ایمان ہی زائل ہو جاتا ہے. تو ہم تو سمجھتے ہیں قرآن کا ہر حرف حق ہے اور اس کے اندر عبرتیں ہیں.
لیکن جب قصص کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ذکر کیا تو خاص فرمایا کہ لقد کان فی قصصہم عبرۃ لاولی الالباب, کہ ہم نے یہاں پر جو قصے سنائے ہیں قرآن میں یہ تمہیں مزہ دینے کے لیے رات کو تھپک کے سلانے کے لیے نہیں ہے. فرمایا کہ عبرۃ لاولی الالباب, یہ عقل مندوں کے لیے اس میں عبرت ہے, نصیحت ہے, اس وجہ سے ہم نے یہ قصے رکھے اور اس کے اندر تمہارے لیے موعظت ہے. جہاں قصہ ہے اس کے ساتھ ساتھ بہت اہم چیز اس کے قصے سے ملنے والے سبق ہیں, لیکن اس کے لیے کان لگانا پڑے گا. ہاں وتعیہا اذن واعیہ, جو اس کے لیے کان کو تیز کر کے بیٹھتا ہے سمجھنے کی نیت سے, اس کے لیے ہم یہ مثالیں پیش کرتے ہیں. اس کے لیے جو کان لگاتا ہے, جو لاپرواہی سے سنتا ہے, اس کے لیے کوئی نہیں ہے عبرت اس کے اندر. خود اللہ کہتا ہے تِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ, ہم اس کے اندر امثال قصص مثالیں بیان کیے ہیں لیکن اس کو نہیں سمجھ سکتے مگر وہی جو عقل مند ہے, جو علم والے ہیں. تو اس لیے اسلاف کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ کوئی چیز کوئی مثال پڑھتے اور انہیں سمجھ نہ آتا تو وہ رونے لگتے کہ اے اللہ تو نے مثال کہہ کے بیان کی, اور مثال کب بیان کرتے بھائی؟ سمجھانے کے لیے, سمجھانے کے لیے مثال بیان کرتے. تو جب اللہ مثال بیان کرتا ہے اور پھر وہ مثال بھی سمجھ نہیں آتی ہے تو اسلاف رونے لگتے ہیں, اللہ تو کہتا ہے مثال لیکن میرے عقل اتنی ماری گئی ہے کہ مجھے وہ مثال بھی سمجھ نہیں آتی, کہیں میں تیرے غضب کا تو شکار نہیں ہو گیا؟ مثال تو سمجھ آ جانی چاہیے, قصے تو سمجھ میں آ جانی چاہیے, موٹی موٹی باتیں سمجھ نہیں آتی, مسائل سمجھ نہیں آتے, اصول سمجھ نہیں آتے. خیر عالموں کا کام ہے, لیکن قصص و امثال تو سمجھ میں آنا ہی چاہیے نا, تو وہ بھی نہیں آتے. تو یہ چیزیں اصل بنیاد بنتی ہیں ہمارے ایمان اور تعلیم و تربیت کے لیے. آج ہمارے بڑوں کو بھی نہیں معلوم ہے کہ قرآن کے قصص کتنے ہیں, کتنے انبیاء کے نام آئے ہیں, ان انبیاء کا ذکر کہاں کہاں آیا ہے اور ان کے بارے میں تفصیلی ذکر اور مجملن ذکر کتنا آیا ہے, ہمارے اچھے اچھے لوگوں کو نہیں معلوم. حالانکہ کیا ہے, یہ بنیاد ہیں جن میں ایمان اور تربیت اخلاق کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے, کیونکہ انبیاء ہی تو اسوہ ہیں. انبیاء کے قصص ہوں یا دوسرے ہوں, جو بھی ہیں اصل میں عبرت کے لیے بیان کیے گئے ہیں. آپ کو مجملن ایک بات بتا دوں, میں قصص الانبیاء نہیں رکھا اس ٹاپک کا نام, کیونکہ کیا ہے انبیاء کے تذکرے کے علاوہ قرآن میں بہت سے اور قصص بھی ہیں, میں انشاءاللہ اس کو بھی لاؤں گا. ایک سیریز میری ہے انبیاء, سیرت الانبیاء پر, تقریباً 50-60 گھنٹے کی, یوٹیوب میں بھی موجود ہوگی, سرچ کرنے پہ مل جائیں گے. لیکن میں نے اس تفصیل کو دوسری طرح رکھا کہ یہ صرف انبیاء کا ذکر نہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے قصے بھی آ گئے ہیں, حضرت لقمان علیہ السلام کا بھی قصہ آیا ہے اور اسی طرح کیا ہے بنی اسرائیل کے کئی واقعات مجملاً ذکر ہوئے ہیں, کسی کو نام کے ساتھ کسی کو بغیر نام کے ساتھ, وہ ہم کو نہیں معلوم ہے. اور دوسری بات, انبیاء پر اگر فوکس کریں گے تو یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے, کل انبیاء کرام جن کے نام قرآن میں آئے ہیں خاص کر, وہ 25 ہیں, انبیاء اور رسول سب ملا کے. اور ترتیب مصحف کے اعتبار سے سب سے پہلا قصہ ہے اور نبی کا نام جو آیا ہے وہ حضرت آدم علیہ السلام. قرآن کی شان دیکھیے کیا ہے, موجودہ دیکھیے, حالانکہ ترتیب نزولی کے اعتبار سے قرآن سورہ فلق سورہ علق پہلے نازل ہوا, پھر اس کے بعد مدثر نازل ہوا, پھر اس کے بعد مزمل نازل ہوا, پھر اس کے بعد پانچواں سورہ تقریباً کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ نازل ہوا. تو ترتیب نزولی کے اعتبار سے بقرہ مدنی سورتوں میں نازل ہوا اور تقریباً 14-15 سال ہو چکے تھے تبوت ملنے کے بعد بقرہ نازل ہوا. لیکن بعد میں جو ترتیب بنی
जिसे तरतीब मुसहफ कहते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि किस सूरे के बाद कौन सा सूरा, किस आयत के बाद कौन सी आयत रखना है। तो ऐसे जब जोड़ा गया तो सूरे फातिहा के बाद सूरे बकरा को रखा गया। और बकरा भी जब हम अजीब अल्लाह की शान देखो, मौजजा देखो, जब हम पढ़ते हुए आते हैं तो किस्से के सिलसिले में पहला किस्सा हजरत आदम अलैहिस्सलाम का है, जो सबसे पहले इंसान भी है नबी भी है। गोया के मुसलमान को जब मिला कुरान तो उसको दुरुस इबर के एतबार से बाबा आदम का किस्सा सुना दिया गया। हालांकि नुजूल जब हुआ उस हैसियत से सूरह अलक पहला सूरा था, लेकिन जिनके हाथों में जाने वाला था वो उम्मत मुस्लिमा थी, तो तरतीब भी कुछ बदलती गई। तो उस हैसियत से बात हम पहले जब पढ़ते हैं सूरह बकरा के आयत नंबर 30 से लेकर तकरीबन 15 आयात वो हैं जिनमें किसस का पूरा महबर और मरकजी नुक्ता हजरत आदम अलैहिस्सलाम है। और हजरत आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा कुरान में मुफस्सलन और मुजमलन तकरीबन कई जगह आया है, लेकिन बड़े बड़े मुकामात सूरह ताहा, सूरह आराफ और सूरह बकरा और इसी तरह सूरह कसस, इनमें बड़ा तफसील के साथ आया है। और नाम के एतबार से 55 बार कुरान में हजरत आदम आया है, 55 times पूरे कुरान में हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पुकारा गया है या नाम लिया गया है आदम। और उसमें सबसे ज्यादा बकरा, आले आराफ, ताहा और इसी तरह क्या है सूरह सात, इसके आखिरी में लिया गया है। और इस सिलसिले में दूसरी बात जहन में जो रखी है वो क्या है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम इंसानों की तकलीफ के सिलसिले में सबसे पहले हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि जमीन और आसमान के एतबार से भी मखलूक पहले। हजरत आदम जमीन पे आए, पता नहीं कितने हजार साल हो चुके थे जब जमीन आसमान पैदा की जा चुकी थी, पता नहीं, कोई नहीं जान सकता। आज बहुत से साइंसदान कहते हैं कि तकरीबन क्या है 5 करोड़ साल थे, 50 लाख साल थे, बस उनका अपना अपना क्या अंदाजा है, लेकिन हमें कोई ऐसी रिवायत नहीं मिलती जिससे मालूम हो सके जमीन आसमान की तखलीक कब हुई। तखलीक हुई इतना मालूम है, और इतना ही मालूम है कि कानता रतकन फतकना हुमा, वह एक मुंजमिद चीज थी जिसे अल्लाह ने फाड़ दिया। ये बिग बैंग थियरी भी दरअसल उसी की वजाहत करती है बाद में, कि कोई नुक्ता इंजिमात था जिसको अचानक फटा तो सूरज सूरज के मुकाम पे गया, चांद चांद के मुकाम पे गया, जमीन जमीन के मुकाम पे आ गई। अब इसकी ताईद या इसकी तरदीद मुझे करना मकसूद नहीं है, लेकिन कुरान में इशारा मिलता है बिग बैंग थियरी ही के एतबार से कि ये एक नुक्ता ही था जिसमें जमीन आसमान सूरज चांद सब मिले हुए थे। कानता रतकन फतकना हुमा, हमने उन्हें क्या है अलग अलग कर दिया। अब वो कहते हैं कि धमाका हुआ, हम कहते हैं कि अल्लाह का हुक्म हुआ। अब वो जो नहीं मानते वो कहते हैं कि धमाका हुआ उसमें से क्या हुआ, जमीन आसमान चांद सब अलग हो गए। हम कहते हैं कि अल्लाह का हुक्म हुआ, अलग अलग हो गए। अब वहां से खिलकत शुरुआत हो गई, लेकिन ये कब हुई ये मालूम नहीं है, और इस सिलसिले में पहली मखलूक कौन सी हुई ये भी नहीं मालूम है। हाँ इतना मालूम है कि जब हजरत आदम आए, इससे पहले अंबिया, इससे पहले इंसान से पहले जिन भी आ चुके थे, फरिश्ते भी आ चुके थे। गोया कि जिन, फरिश्ते और इंसान में सबसे आखिरी में आने वाली मखलूक इंसान है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने साफ कह दिया कि वलकद खलकनल इंसान मिन सलसालिन मिन हमइन मसनून वल जान्ना खलकनाहू मिन क़ब्ल मिन नारिस समूम। जब हमने क्या है हजरत आदम को पैदा किया तो इससे पहले हम जिन्नात को पैदा कर चुके थे। और तख्लीक आदम के सिलसिले में मलाइका को सजदे का हुक्म वाज़े करता है कि आदम अलैहिस्सलाम से पहले फरिश्ते बनाए जा चुके थे। तो कब बनाए गए यह हमें मालूम नहीं है। हाँ इतना मालूम होता है कि सबसे पहली जो चीज बनाई गई वो कौन सी थी,
वो कलम थी। हाँ, सबसे पहला कोई चीज दुनिया में अल्लाह ने तख्लीक किया तो वो क्या है? कलम है। हदीस में आता है कि अल्लाह तबारक ने कहा लिख, तो उसने पूछा क्या लिखूं, कहा कि मकादिर कुल शय, पूरा की तकदीर जो भी कुछ होने वाला है कयामत तक के लिए सब लिख। तो लिख के खत्म हो चुका है। तो इस हैसियत से साफ और सही तरीन हदीस है जिसको मान लेने के बाद कोई सवाल ही नहीं पैदा होता कि अल्लाह तबारक व तआला ने पहले नूरे मुहम्मदी को पैदा किया, बिल्कुल तर्दीद हो जाती। जो लोग खाम ख्याली रखते हैं और बड़ा चढ़ा कर क्या है ज़ईफ़ और मौजू अहादीस को लाते हैं और शान नबूवत में गुन गाते हैं, हालांकि शान नबूवत नहीं होती, ये अपना मामला होता है, मनमानी और अपनी ख्वाहिश नफ्स होती है। लेकिन इस हदीस की तर्दीद जो कि हदीस कहकर सुनाते हैं ये तो मौजू और मनगढ़ंत है, लेकिन इस बात से तर्दीद हो जाती है कि नूर मुहम्मदी को अल्लाह ने पैदा नहीं किया पहले, इतना तो साफ क्लियर हो क्योंकि अल्लाह ने सबसे पहले कलम को पैदा किया, साफ हदीस है। तो नूर मोहम्मदी का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। अल्लाह तबारक व तआला ने जो कहा वही सही है। तो अल्लाह ने कलम पैदा किया, कलम पैदा किया, इसमें कोई शान नहीं घटती अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और इंसानों ने सबसे पहले पैदा किया तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम। अब इस किस्से को सुनने से पहले दो तीन बातें जहन में रखिए। कायनात बनाई जा चुकी थी, हाँ, जमीन आसमान थे, हाँ, फरिश्ते थे, हाँ, जिन्नात थे, हाँ। अब अल्लाह तबारक व तआला ने जब इनको बनाया तो खिताब किन से किया? मलाइका से किया। मलाइका से क्या कहा? कहा कि इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, जमीन में मैं एक खलीफा बनाने वाला हूं। अब इसमें बड़ी गड़बड़ हुई है हमारे मुसलमानों को समझने में मुगालतात हुए हैं। बाजों ने समझ लिया कि खलीफा बमाना जिस तरह एक दूसरे का जानशीन होता है, एक दूसरे का नायब होता है, नुमाइंदा होता है, वैसे ही अल्लाह ने अपना नुमाइंदा भेज दिया। इन्होंने तर्जुमा भी खलीफा कर दिया और बहुत से लोगों क्या है समझा भी दिया, बल्कि पब्लिक ज्यादातर आवाम में यही है कि हम खलीफा तुल्लाह हैं, अल्लाह के खलीफा। हालांकि अल्लाह कोई खलीफा बन नहीं सकता। खलीफा जब बनता है जब जिसका खलीफा बना वो मर जाए तो उसका खलीफा वो बनता है, उसके पीछे आने वाला। खलीफा से निकला है खलीफा, और आप सबको मालूम है कि अल्लाह ताला को मौत नहीं, तो खलीफा हुआ ही नहीं कोई अल्लाह का। ये गलत तासुर बिठा देते हैं, पहले दिन से ही हम खलीफतुल्लाह हैं, हम खलीफा हैं, हम खलीफा हैं। हालांकि ये चीज लफ्ज खलीफा में यहां पर मुराद ही नहीं है, ये सोच गलत है जो आम हो गई, बहुत आम हो गई है। अल्लाह का खलीफा, अल्लाह का खलीफा, इमाम तैमिया रहमतुल्लाह यही कहते हैं कि अल्लाह का खलीफा होने का चांस भी नहीं है क्योंकि अल्लाह को मौत नहीं है, और मौत के बाद खलीफा आपको, आप सबको मालूम है हजरत अबू बकर सिद्दीक क्या है? खलीफा है। कब हुए खलीफा? नबी के वफात के बाद। जब नबी थे खलीफा थे? नहीं थे। सिद्दीक अकबर खलीफा बने तो अल्लाह के रसूल की वफात के बाद बने, तो खलीफे का मतलब है बाद आने वाला। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जिसको मौत ही नहीं है उसका खलीफा भी कहां से बनेगा? सही तर तजिया और अकीदा इस मामले में यही है जो अहलुल हदीस का है। उन्होंने कहा कि खलीफा बमाना है एक दूसरे का जानशीन, यानी मैं एक ऐसी मखलूक को पैदा करने वाला हूं जिस मखलूक के अंदर तनासुल होगा, नस्ल होगी, और बेटा बाप की जगह आएगा, फिर बाप की जगह उसका बेटा आएगा, उसका बेटा उसके जगह आएगा, इस तरह नस्ल चलती रहेगी। क्योंकि फरिश्तों में तनासुल नहीं, फरिश्ते में शादी नहीं, फरिश्तों के बच्चे नहीं, नस्ल नहीं। वो नस्ल वाली एक चीज मैं पैदा करने वाला हूं,
ये मानेंगे ऐसी नस्ल वाली। तो कोई बंदा पूछ सकता है तब तो हमारे और जिन्नात में क्या फर्क हुआ, उनको क्यों नहीं कहा गया कि वो खलीफा हैं, तो उनके भी तो नस्ल चलती है। ये सब वो ख्यालात हैं जो हमारे अकीदे को बिगाड़ सकते हैं। तो मैंने खुद उठा के जवाब दे रहा। तो मामला ये था कि वो जमीन के लिए नहीं बनाए गए थे, उनका सिस्टम ही कुछ और था, उनका मादा तख्लीक ही कुछ और था। वो आग की लपेट में थे और उससे वो जमीन पर भी थे, हवाओं में भी थे, फजाओं में भी थे। और जब जमीन पर थे तब उन्होंने बहुत ज्यादा शरारत की, इतनी शरारत की, इतनी शरारत की, इतना फसाद किया कि अल्लाह ने तरतीब बदल दी कि अब ये जमीन पर रहने के लायक नहीं है। तो फरिश्तों को उतारा, कहा कि इनको मारो, निकालो इनको। हदीस में आता है कि इनको मारा गया, हत्ता कि ये जमीन जहां पर भी आबाद जगह हैं उनसे बिल्कुल ही मिट गए। तो खुद आजिज होकर उन्होंने पूछा, जब जमीन पर रहना नहीं है तो अल्लाह कहीं रहने का तो हमें जगह दे, मुकाम दे। तो अल्लाह ने कहा चलो आज से तुम्हारी जगहें गैर आबाद जगहें, जंगलात, सहराएं और बैतुल खला, ये तुम्हारी जगह है। तो अल्लाह ने वहां भेज दिया। फिर इसके बाद ही तख्लीक आदम हुई। तो इस हैसियत से जो पहले थे उनको निकाल के इनको लाया जा रहा था, तो इस हैसियत से एक मतलब यह भी होगा कि उनके दरअसल उसी मुकाम पे जानशीन होने वाले थे जिस मुकाम पे वो थे पहले, अब उनको निकाल दिया। इसी वजह से हमें मालूम होता है कि आप दरअसल बैतुल खला जाए तो दुआ सिखाई गई, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबसि वल खबाइस, अल्लाह मैं पनाह में आता हूं तेरे किन से, खबीस जिन्नों और खबीस जिन्नियों से, मुअन्नस और मुजक्कर, खुब्स वल खबाइस। खा वो टॉयलेट तुम्हारा मार्बल का बना हुआ क्यों ना हो। हाँ, एक मरतबा इस बात पे बात कर रहा था तो एक साहब ने पूछा कि मौलवी साहब वो तो पुराने जमाने के थे, वहां जिन्नात रहते होंगे, आज के तो क्या है, खाना डाल के खा सकते हैं, खा लो। हाँ, तो आज के टॉयलेट में भी जाते हुए पढ़ना क्या, पढ़ना ही तो मार्बल के बना लो, जगह उनकी वो है, वहां रहते हैं वो, इजाजत लेके रहते हैं वो। इसी वजह से उमूमी तौर पर जो आसिब के मामलात हैं, जादू के मामलात हैं, परेशान हाली है, हैं ये सब फसाद जो जड़ है, फसाद की जड़ बोल सकते हैं 90% अमराज, आप बिस्मिल्लाह बोल के नहीं जाते हैं ना और दुआ नहीं पढ़ते ना, इस वजह से। बैतुल खला जाते वक्त ऐसे घुट्टी में बच्चों के डाल देना कि वो क्या है, बुढ़ापे में अपनी अकल खो दे लेकिन बिस्मिल्लाह पढ़ना ना भूले, बहुत बड़ी बात है ये। और अमूमन बाज लोग क्या ख्याल करते हैं कि टॉयलेट जाते हुए अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल खुब्ज़ वल खबाइस तो पढ़ सकते हैं, लेकिन बिस्मिल्लाह क्यों बोलना, जो अल्लाह का नाम जाके वहां लेना, जाने से पहले लो बिस्मिल्लाह, दुआ से भी असर रखने वाली चीज है, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने जो बिस्मिल्लाह पढ़ के दाखिल होता है कि वो जो अंदर होते हैं खबीस जिन, उनसे और तुमसे अल्लाह पर्दा कराता है। जो बगैर बिस्मिल्लाह के दाखिल होता है तो शैतान उसकी शर्मगाह से खेलता है। अब जितने गंदे ख्यालात आजकल टॉयलेट में भी क्या है, बंदा ईयरफोन लेकर जाता, हाँ म्यूजिक सुनता कहते ना टॉयलेट में बैठ को, हाँ। और बात तो क्या है, इतने जरी हैं कि मसाजिद के टॉयलेट में भी सिगरेट लेके जाते हैं, वहां वहां लिखा हुआ था सिगरेट पीना मना है, कहाँ टॉयलेट के दरवाजे के अंदर, इतने बेवकूफ किस्म के। एक तो खाता पीता गंदा, वो भी गंदी जगह जाके, वो पता नहीं क्या मजा, आज तक मुझे समझ नहीं है ये टॉयलेट में क्या के क्यों पीते हैं लोग, असल में क्या है, मिजाज ही तब्दील हो जाए ना इंसान का, वो कितना भी नीचे गिर सकता है, उसकी कोई हद नहीं होती। तो अपना मिजाज गलत बना ले तो फिर इंसान गिरता गटर की नाली में रहने वाले कीड़े से ही बदतर हो जाता है। तो अल्लाह महफूज रखे।
तो इन जगहों पर दरअसल क्या है, इन लोगों के अड्डे हैं। तो बिस्मिल्लाह और दुआ पढ़ के जाने में पूरा क्या है, सेफ साइड है, और खासकर बच्चों के और औरतों के। आप पूछेंगे क्यों? क्योंकि इन दोनों पर असरात बहुत जल्द होते हैं। बच्चे शोर नहीं होते, औरतों पर गंदगी के हालात लॉन्ग टाइम तक आते हैं, जो कि मर्दों पे कभी आते ही नहीं है। इस वास्ते उन्हें ज्यादा हमला करने के चांसेस मिलते हैं शयातीन को। तो ये बात समझ लीजिए। अब आगे बढ़े हम, मैं छोटे छोटे निकात ले आऊंगा इसमें, ताकि आप लोग क्या है, तालीम तरबियत का मामला उजागर हो जाए, मुझे कुछ चीजें आपको मैं दे सकूं। ये खाली किसस का मर्तबा नहीं है, खाली किसस का एक सिलसिला नहीं है। मैं कुछ बातें वो भी ले आऊंगा जो अहम तरीन चीजें हैं, जो कोई गलत फहमी है या तो क्या अकायद की बात है। तो सबसे पहली बात ये समझ लीजिए कि खलीफा फिल अर्ज, जमीन का खलीफा जो बनाने का मतलब है, वो एक दूसरे की जानशीन है, अल्लाह के खलीफे नहीं है। अल्लाह का कोई खलीफा नहीं हो सकता। हमारी नस्ल को खलीफा कहा गया, जो एक दूसरे के जानशीन बनते हैं। अब जैसे ही अल्लाह तबारक व तआला ने मलाइका से कहा, तो मलाइका ने जो जवाब दिया वो हमें सोचने पे मजबूर करता है कि आखिर क्या मामला है। अब जरा इस आयत को गौर से देखें, तीसवीं आयत सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 30। वइज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइका, याद करो वो मौका जब तेरे रब ने मलाइका से कहा था, मैं ठेक ठेक तर्जुमा करता हूं सलीस, इन्नी जाहिलुन, मैं बनाने वाला हूं फिल अर्ज, जमीन में खलीफा, एक खलीफे को, एक जानशीन। अब उन लोगों ने क्या जवाब दिया, कहा कि कालू, फरिश्तों ने कहा, अतजअलु फीहा मन युफ्सिदु फीहा व यस्फिकु दिमा, अल्लाह तो ऐसे को पैदा करता है या ऐसे को बनाता है, अतजअलु फीहा मन युफ्सिदु फीहा, जो उसमें फसाद करेगा, वयस्वी को दिमाग और खून बहाएगा। दो कमेंट्स हमारे ऊपर रखे फरिश्तों ने, तो ऐसी मखलूक को क्यों पैदा करता है जो फसाद करती है, लोगों को मारती है, यानी खून बहा, एक दूसरे को कत्ल करना, ऐसी मखलूक को तो क्यों पैदा करता है? अतः जालो फीहा मन युफ्सिदु फीहा वयस्वी को दिमाग। अच्छा, दो बातें अपनी तरफ से कही, वो क्या फरमाया, वनहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुकद्दिसु लक, ऐ अल्लाह हम गुलाम तो हाजिर ही हैं आपकी तारीफ बयान करने के लिए, आपकी तस्बीह बयान करने के लिए, तो और मखलूक की जरूरत क्या है? अल्लाह ने इसका जवाब दिया, काला इन्नी आलम माला तालमून, देखो मैं जो जानता हूं वो तुम नहीं जानते, बस एक ही मसले में खत्म हो गई बात। लेकिन ये दो एतराजात और ये दो बातें हमें कई दुरूस देती हैं, इस पर गौर करना है हमें। पहली चीज ये मालूम कि अकीदे की बात, अल्लाह के अलावा आलिमुल गैब कोई नहीं है, ये हमारा अकीदा है। याद रख लीजिए, फरिश्ते भी नहीं है, जिब्राइल भी नहीं है, मिकाइल भी नहीं है, हत्ता के मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं है। साफ कुरान में कह दिया गया, खुल्ला अकूलु लकुम इंदी खज़ाइनुल्लाह वला आलमुल गैब, अल्लाह के रसूल आप कह दीजिए लोगों से, मैंने अल्लाह के खजाने मेरे हाथ में है, ना मैं गैब को जानता हूं, ये मेरी बात नहीं है, कुरान की बात है। एक ही हस्ती है जो आलिमुल गैब व शहादा है, सब कुछ जानता है, वो रब्बुल आलमीन है। जब वो ही जानता है तो फरिश्तों को कैसे मालूम हुआ जो अभी हम आए ही नहीं, और हमारे बारे में वो कह रहे हैं कि ऐसी मखलूक को क्यों पैदा करता है जो लड़ाई झगड़ा करेगी, खून खराबा करेगी, फसाद करेगी। इससे कभी ये नहीं सोचना कि फरिश्तों को भी गैब का इल्म था या है, नहीं नहीं नहीं, ये इस वजह से उन्होंने पूछा था कि हमारे से पहले जो जिन्नात थे उन्होंने दरअसल क्या किया, यही काम किया, तो उनको क्या है, दरअसल लगा कि ये मखलूक भी वैसी दरअसल है, तो ये भी आएगी तो फसाद करेगी।
दूसरी बात उन्होंने कहा कि वनहनु नसब्बुहु बिहमदिका व नुकद्दिसु लक, अल्लाह हम तो तेरे लिए तमजीद तहमीद बड़ाई हम्द सब कुछ बयान कर रहे हैं, तो फिर दूसरी मखलूक क्यों? यानी बोलने का मतलब क्या था? इंतहाई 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 आजजी और इंकसारी का एक गुलाम, जिस तरह उसकी मंजिलत पर या उसके ओहदे पर किसी दूसरे को आका उठाना चाहे तो थर थर कांप जाता है, वही कांपने वाली हसासियत हमें उन फरिश्तों में नजर आती है। मसलन किसी आका का कोई गुलाम उसके छोटे मोटे काम करने के लिए है और उस गुलाम को बुला के आका कहता है कि देखो जी कल मैं दूसरे को रख रहा हूं नौकरी पर, और गुलाम पूछता है कि आका क्यों? वही जो छोटे मोटे काम तुम जो कर रहे हो ना वही काम के लिए। तो अभी जो गुलाम होगा वाकईतन दिल से, तो उसे खदशा भड़का लगेगा कि कहीं मेरी गुलामी में कमी तो नहीं आ गई कि ये दूसरा गुलाम ला रहा है, धड़का तो नहीं होगा। यही चीज थी जो ये बोलने पे मजबूर कर गई फरिश्तों को कि अल्लाह हम तेरी तस्बीह में तेरी तंजीद में तेरी तकदीस में तेरी हमद में लगे हुए हैं बराबर बगैर किसी मासीयत के, तो जो कहा हम कर रहे हैं, कहीं हमारी कोई कोताही तो नहीं हो गई कि हजरत आदम आ रहे हैं। अल्लाह ने गोया कि क्लैरिफिकेशन कर दी कि नहीं इत्मीनान रखो, तुमसे गुस्सा तो नहीं हूं मैं, इन्नी आलम माला ताला, मुझे एक मेरा मामला, मैं जो जानता हूं तुम नहीं जानते, तुम तो सराबा इताअत हो, मैंने तो तुम्हें देख लिया तुम्हारे पास नाफरमानी दी ही नहीं ना कि तुम करो क्या, लेकिन मैं एक ऐसी मखलूक को लाना चाहता हूं जिसको मैं इख्तियार दू फिर भी वह इख्तियार मुझे दे दे, मैं ये देखना चाहता हूं। फरिश्ता अगर नेकी करता है तो कौन सी बड़ी बात है, क्योंकि उसे बदी मालूम ही नहीं है ना। बड़ी बात तो उस वक्त हुई ना कि जिसको बदी मालूम हो फिर भी ना जाए, किसी वजह से फरिश्तों से एक दर्जे फौकियत इंसान को बाद में दे दी गई सजदा करवाकर। क्यों? कुल्ली तौर पर शर ये तो शैतान है, कुल्ली तौर पर खैर ये तो फरिश्ता है। अल्लाह ने कहा कि हम खैर और शर दोनों देंगे, फिर ये अपने इख्तियार से खैर को लेगा और अपने इख्तियार से शर को छोड़ेगा, तो ये वो मेरा बंदा है जो फरिश्तों से भी ऊपर है। ये यही चीज असल में तो पढ़ाना है आपको सबक, तुम्हें अल्लाह ने इख्तियार दिया, लेकिन ये देखने के लिए इख्तियार के होते हुए मेरे बंदे बन के रहते हैं कौन, क्योंकि फरिश्ते मेरे बंदे हैं लेकिन उनको इख्तियार ही नहीं है ना, तो उनका और तुम्हारा कोई मुकाबला ही नहीं ठहरा। तुम्हें बदी का नफ्स दिया, तुम्हें बदी की लज्जत दी, तुम्हें बुराई का क्या है कशिश रखा, फिर कहा कि ना जाओ, और अल्लाह के बंदे कहते हैं कि अल्लाह तूने कहा हम नहीं जाएंगे तेरी इताअत पे जिंदगी गुजारेंगे, तो अल्लाह कहता मैं ऐसे बंदों ही के लिए जन्नत बना के रखा कि तुम्हें पूरा इख्तियार मिले और तुम सिर्फ अल्लाह के डर की वजह से छोड़ दो इख्तियार, चाहो तो कर सक। अभी यही वक्त उठा लीजिए, आप यहां भी आके बैठे हुए हैं तो ये आपके इख्तियार होने के बावजूद आके हैं। अगर आप अभी इसी वक्त चाहें तो किसी थिएटर के क्या सीट पे बैठे हुए पिक्चर देख रहे होते तो भी आपका इख्तियार है। उस इख्तियार को होते हुए आपने सेलेक्ट मस्जिद किया ना, इसी पे सवाब है तुम्हें। इस इख्तियार के होते हुए आपने बुराई सेलेक्ट की ना, उसी पर अजाब है। तो ये अल्लाह के बंदों की निशानी है, इसे फरिश्ते के इस मकाल में से हमें जाहिर हो रहा है। अच्छा, ये एक आयत तो बकरा की है, अब इसके बाद सीधे बात आ गई वअल्लम आदम अल अस्मा, फिर हमने आदम को बहुत से अस्मा सिखा दिए, ये कुरान का एजाज है। अभी अल्लाह ने फरिश्तों से कह रहा था कि मैं आदम को बनाने वाला हूं,
लेकिन कब बनाया, किससे बनाया, कैसे बनाया, वो सब चीजें क्या है, जिक्र ही नहीं हुई बकरा में, सीधे आ गया बनाए जाने के बाद के वाकये पर। लेकिन दूसरी जगह ये वाकया तफसील से आया है, सूरह आराफ सूरह नंबर 7 और आयत नंबर 10 से शुरू हो रहे हैं, तकरीबन 25 तक की 15 आयत। वहां तखलीक आदम के सिलसिले में सब बातें आ रही हैं। ये कुरान पढ़ने का तालिब इल्म के लिए सबसे बड़ा फहम होने का, समझने का एक बेहतरीन खाका जो मैं दे रहा हूं। अगर तुम कुरान को किसी किताबी शक्ल में पढ़ के समझना चाहोगे तो ठोकर खाओगे। क्यों? कायनात में कोई ऐसी किताब ही नहीं है जो कुरान के तरफ पे लिखी गई है कि हमें समझाएंगे भाई इस तरह से पढ़ लो। किताब कैसे होती है? पहले उनवान होता है, हेडिंग, उसके बाद क्या होती है, सब हेडिंग, उसके बाद क्या होता है, पैराग्राफ। यही किताब लिखता है कोई बंदा, इधर से चार बातें, उधर से चार बातें, इधर से चार बातें कोई लिख दे तो वो किताब नहीं कहलाएगी। कहेंगे कि भाई इसके परागंदा ख्याल आते हैं, कभी ये कभी वो कभी ये लिख देता है। लेकिन कुरान का एजाज यही है कि कभी तरतीबी एतबार से पूरा हेडिंग सब हेडिंग पर कोई चीज नहीं है, लेकिन फिर इसके बावजूद भी हर जगह जहां पर जिक्र हुआ है उसी वाकये का तसलसल, ऐसे मालूम होता है कि गोया कि तुम्हें एक ऐसा कली या ऐसा बाग दे दिया गया है जिसमें से फूल अलग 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 जगह से निकल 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 रहे हैं, हर जगह नए नए रंग के फूल आ रहे हैं। वाकई एक ही है, यह एजाज कुरानी किताबी शक्ल में समझ के किताब पढ़ेंगे तो आपको समझ नहीं आएगी। इसके फहम के लिए यह अंदाज इजमाल और तफसील का। इधर बात आई, कोई तफसील ही नहीं, लेकिन आराफ में जब बात अल्लाह ने शुरू की उसकी तफसील कुछ और है। फरमाया कि वलकद खलकनल इंसान, हमने क्या है इंसान को जमीन में माइश, हमने इसे क्या है जिंदगी दी, फिर वो कलीलम मा तशकुरून, तुम बहुत ही कम शुक्र अदा करते हो। अब यहां से तखलीक आदम, वलकद खलकनाकुम सुम्मा सव्वरनाकुम सुम्मा कुलना लिल मलाइकति इस्जुदु लि आदम फसजदु इल्ला इब्लीस लम यकुन मिनस साजिदीन। हमने वलकद खलकनाकुम, तुम्हें पैदा किया, सुम्मा सव्वरनाकुम, तुम्हारी तस्वीरें बनाई, सुम्मा कुलना लिल मलाइकति इस्जुदु लि आदम, फिर इसके बाद हमने आदम को बनाया और कहा कि तुम सब मिलकर सजदा करो। अब यहां पर इतना बता दिया, तखलीक के मराहल में पहले तखलीक हुई, तस्वीर हुई, फिर इसके बाद आदम बने। लेकिन फिर इसके अंदर भी कोई और तफसील नहीं आई है किससे बने कैसे बने। फिर आगे बढ़ो, हिजर में वाकया और खुल के आता है, उसमें फरमाया कि वलकद खलकनल इंसान, हमने इंसान को पैदा किया कैसे, मिन सलसालिन मिन हमइन मसनून, के खन खनाती हुई मिट्टी से, और वो भी जो ठिकरी बन जाए जिससे मारने से आवाज पैदा हो। अब मालूम हुआ अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम को मिट्टी से बनाया, और वो मिट्टी की कौन सी थी, वो मिट्टी खन खनाती हुई गारे की शक्ल में थी। अब इस बात को और ज्यादा मोमिनून के अंदर क्या है साबित किया गया, तफसील बयान कर दी गई, वलकद खलकनल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन, लेसदार मिट्टी से हमने पैदा किया। सुलाला वो मिट्टी जिसमें क्या है आप पानी डाल दें, पानी डालने के बाद लेसदार, जिस तरह चिकनी मिट्टी भी अभी जरा पानी ज्यादा हो तो कैसे होती है, उस मिट्टी से हमने पैदा किया। अच्छा, इससे पहले और शक्ल एक बयान हुई, वो सूरह आले इमरान में है कि खलकहू मिन तुराब, इन मतल ईसा इंदल्लाही कमतल आदम, खलकहू मिन तुराब थुम काल लहू कुन फयकून। आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश, तुम ईसा को बाप ना होने पर अल्लाह का बेटा करार देते हो, बदबख्तो आदम को ना बाप थे ना मां थे, तब ये अल्लाह के बेटे हैं तो सबसे ज्यादा अल्लाह के बेटे अगर आदम के लाने के मुस्तहिक है तो नहीं, ईसा की मिसाल आदम की सी है, और हमने उनको बनाया तुराब। अब तुराब जो बोलते हैं ना वो बिल्कुल सिर्फ मिट्टी को बोलते हैं, उसमें पानी ऐड नहीं है,
तीन जो बोलते हैं ना उसमें पानी ऐड हो जाता है। ये अरबी के अल्फाज हैं, ये बड़े माने रखते हैं, हमारे पास ऐसे अल्फाज ही नहीं है। अरबी जुबान की इतनी वसात है कि एक एक हरकत को एक एक वर्ड है, एक एक शक्ल को एक एक वर्ड है। तो आप सिर्फ मिट्टी को बोलेंगे और तीन जिसे बोलेंगे उसमें मिट्टी और पानी मिल जाए। किसी वजह से एक प्यारा नाम हजरत अली का क्या है मालूम है? अबू तुराब है, जो अल्लाह के रसूल ने दिया था। एक मरतबा गुस्सा करके हजरत फातिमा से आके क्या है, वो मिट्टी पे लेट गए थे और ऐसे लेटे थे कि क्या है, कुछ मिट्टी उनके बदन पे, कुछ मिट्टी उनके दामन पे पड़ी हुई थी और वो गुस्से से क्या एक तरफ पड़े हुए थे। तो अल्लाह के रसूल सीधे पहुंचे अम्मा फातिमा, हजरत फातिमा के घर, देखा कि अली नहीं है और जरा माहौल भी बता रहा है कि कुछ हुआ है। पूछा कुछ हुआ है? कहा कि हाँ हुआ है हमारे उनके दरमियान, मियाँ बीवी फातिमा और अली जैसे भी क्यों ना हो, कुछ ना कुछ कभी हो जाता है। हाँ। कहा कि कुछ हुआ है, लेकिन कुर्बान जाइए क्या तरबियत सिखा रहे हैं। देखिए अल्लाह के रसूल, हमारे बाप होते या कोई मसला हमारा होता तो पहले क्या क्या करे क्या करे। अल्लाह के रसूल ने पूछे क्या हुआ? मियाँ बीवी के मामले को खिकरना नहीं है, वो लड़ लेते हैं तो मिल लेते भी हैं, खामखा दरमियान में जब खिकरते हैं तो बड़ा होता है मसला। क्या तरबियत है देखिए। अल्लाह के रसूल ने पूछा कुछ हुआ? हाँ हुआ हुआ। पूछे क्या हुआ? नहीं पूछे, उल्टा पूछे तो क्या पूछे, अली कहाँ है? कहते बाहर गए। अच्छा मैं देख लेता हूँ। गए देखे तो वहां पर वो लिपेटे हुए चादर पड़े हुए थे। तो अल्लाह के रसूल ने बड़े प्यार से खिताब किया, अरे अबू तुराब, ए मिट्टी के बाप। वो हंस के उठ खड़े हुए, मसला ही भूल गए जिस मसले में गुस्सा करके आए थे, वादा मसला ही क्या है, खत्म हो गया। अगर वहां पूछते फिर वहां आके तशवीश होती, क्यों नहीं मेरी बेटी को गुस्सा किया, बात लंबी होती। क्या अखलाक है देखिए। तो गर्ज के मैं बता, ये तुराब जो है ना खाली मिट्टी को बोलते हैं। अब आइए इसमें हदीस भी जोड़ लें। तो हदीस में अल्फाज आए कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब हजरत आदम को पैदा करने का इरादा किया तो पूरी जमीन से मिट्टी ली। अब इसका मतलब क्या है, यानी जमीन की किन किन खासियतों की कैसी कैसी मिट्टी थी, वो सब की सब खासियतें आदम में आनी थी। आप पूछेंगे बात नहीं समझ आई, मैं और जरा उसकी तफसील कर देता हूं। देखिए जमीन में कोई मिट्टी बड़ी सख्त होती है, कोई मिट्टी बड़ी नरम होती है, कोई मिट्टी में आप बीज डालो फौरी तौर पर फल आता है, कोई मिट्टी में आप अच्छे से अच्छे बीज पौधो पेड़ दो लेकिन कुछ नहीं आता, कोई मिट्टी अपने पानी को जस्ट कर लेती है, कोई मिट्टी पानी को नहीं बल्कि ठहरा कर आपको पानी देती है। ऐसे ही इंसानों में भी है, कोई सख्त दिल है, कोई नरम दिल है, कोई लेता है तो देता उससे बेहतर है, कोई लेता है तो जो लेता है वो भी नहीं देता। जितनी खासियतें मिट्टी की थी उतनी खासियतों के इंसान बने। तो अल्लाह ने पूरी दुनिया से मिट्टी का कलेक्शन किया जिसमें हजरत आदम बनाए गए, और ये मिट्टी को जब लिया पूरी जमीन से तो इस मिट्टी के अंदर भी बहुत सी हालतें तब्दील होती गई जो हमें कुरान से मिलता है। पहले मिट्टी थी तुराब, फिर उसके बाद उसकी दूसरी हैयत बदली तो वो तीन बन गई, पानी मिली हुई मिट्टी। फिर उसकी एक हैयत तीसरी में बदली तो सुलालतिन मिन तीन बन गई, चिकनी मिट्टी। फिर इसके बाद तीसरी हैयत बनी, चौथी हैयत बनी तो सलसलिन मिन हमईन मसनून बन गई, खनखनाती हुई गारे की मिट्टी। चिकनी मिट्टी को आप धूप डालें, धूप या तपिश डालें, तपिश तपिश डालें तपिश, तो वो क्या हो जाएगी, मिट्टी सुकर जाएगी, सख्त हो जाएगी और बंडे की शक्ल अख्तियार कर लेगी, है ना, उस दर्जे में रहे। फिर इसके बाद आग में इतना तपाया गया, सूरह रहमान में फरमाया गया कि कल फखार,
वो कल फखार की तरह हो गई, यानी बिल्कुल ईंट जिस तरह होती है उस तरह पक्के तैयार हो गए। फिर चौथा स्टेज है हमारा नुतफा, उसके बाद की जो नस्ल चली वो मिट्टी से नहीं चली, उसके बाद की जो नस्ल चली वो नुतफे से चली। अब एक बात, एक पॉइंट अच्छी तरह ज़हन में रख लीजिए, वो ये पॉइंट है कि जिस तरह हम मिट्टी से बन के मिट्टी से मारने से हमें तकलीफ होती है और हम मिट्टी के नहीं हैं, हमारा खमीर मिट्टी का है, लेकिन इस गोश्त को आप मिट्टी बोलेंगे नहीं बोलेंगे? और मिट्टी से मारा गया तो मार लगेगा नहीं लगेगा? लगेगा। बेआई नहीं, उसी तरह आग से बनाए जाने के बावजूद शैतान आग नहीं है, और आग से उसे सजा दी जाए तो उसे सजा होगी, उसका खमीर आग से है। बाज़ लोग पूछते अल्लाह जहन्नम में जाकर क्या करेंगे, शैतान गोने च आग से इतना, तो इसका मतलब उसे आग अजाब नहीं देगी? नहीं नहीं नहीं, आग अजाब देगी उसे, जिस तरह हमें मिट्टी अजाब देती है, हालांकि हम मिट्टी से हैं लेकिन मिट्टी से हमें तकलीफ होती है। ब्याई नहीं, उसी तरह शैतान आग से, लेकिन वो आग नहीं है, वो उसे आग से तकलीफ होगी। बात समझ लिए? अच्छा, अब ये चार अक्साम की मिट्टी मिलाई गई और चार अदवार इनके ऊपर गुजरे, खाली मिट्टी थी, चिकनी मिट्टी हुई, फिर खनखनाती मिट्टी हुई, फिर गारे की तरह क्या है इन की तरह सख्त हो गई, तो मुकम्मल आदम बन गए। अब इसमें कितने साल लगे ये अल्लाह बेहतर जानता है, ये दिन में नहीं हुआ, ये सालों में हुआ। हदीस के अल्फाज हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने आदम को पुतले को बनाया तो कई साल खुले मैदान में छोड़ दिया, कभी धूप में सूखती थी या कभी बारिश में भीगती थी, जो जो मिट्टी की साख थी वो। और कभी कभी तो शैतान का गुजर होता था तो वो मुंह के जरिए दाखिल होता और पेट के जरिए निकल जाता और कहता कि ये तो अंदर से खाली है, मैं इसे पटा लूंगा। तो शैतान की दुश्मनी आजकल की नहीं है, हमारे से हमें बने भी नहीं थे, उस जमाने से दुश्मन है तो वो कभी दोस्त बनता फिर है? शैतान मेरा दुश्मन नहीं है, खाली मेरा दुश्मन नहीं, माफ कर देने के लिए, मेरा भी दुश्मन, मेरे बाप का भी दुश्मन, मेरे दादा का भी दुश्मन, मेरे परदादा का भी दुश्मन, उनके दादा का भी दुश्मन, उनके दादा का भी दुश्मन, हत्या के बाबा आदम अभी बनाए नहीं गए थे उनका भी दुश्मन। फिर इतनी दुश्मनी रहने के बावजूद क्यों गले लगाते हो, क्यों दोस्त बना लेते हो? दोस्त ना बनाओ। अच्छा, इसके बाद फिर आगे चलो, बात के वाकियात को हम पढ़ेंगे कुरान में। जब अल्लाह ने इन अदवार से गुजार दिया उन्हें और वो मिट्टी के जो पुतले थे वो ईंट की तरह सख्त भी हो गई, अब इसको सिर्फ क्या बनना था, जज्बे खाकी रूह के अंदर तब्दील होकर जिंदा होना था। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इस दौरान हमने एक और उनके ऊपर जांच पड़ताल हुई, एक और वाकया, वो क्या है, हमने उनको तमाम फरिश्तों पर पेश किया, कहा देखो मैं एक पुतला बनाया हूं मिट्टी का, लेकिन फनफक्तु फीही मिन रूही फकौ लहू साजिदीन, जैसे ही मैं मेरी रूह फूकूंगा वो जिंदा हो जाएंगे तो तुम सब सजदे में गिर पड़ना। फसजद अल मलाइका, सब के सब मलाइका सजदे में गिर गए, कुल्लुहुम अजमाउन, सब के सब इल्ला इबलीस, सिवाय इबलीस के। अच्छा, अभी इन दो बातों में बाज़ अकायदी बहस है, उसको समझ लीजिए। पहली बात तो ये, आदम को जान जो आई वो जस्द खाकी से नहीं, जान कब आई, जब अल्लाह ने कहा फनफक्तु फीही मिन रूही, मेरी रूह को जब मैं फूंक दूं उसमें, जिसमें हजरत आदम के जसद में,
इससे ही सबसे बड़ा बातिल अकीदा बना सूफिया का के हम सब अल्लाह का जुज़ है, क्योंकि जब अल्लाह की रूह हमारे अंदर आई तभी तो हमारे अंदर हरकत हुई, तो गोया के अल्लाह की रूह जिस जिस में है उन्हें जिंदा है, तो अल्लाह का जुज एक हमारे अंदर भी है। उस जुज को छुपाए हुए कौन सी चीज है, ये बदन है, तो बदन की फरमाइशों, बदन का आराम, बदन जो चाहता है अगर हम उसको निकाल देंगे तो हम भी सीधे अल्लाह बन जाएंगे। उसी वजह से गारों में रहना, तपस्याएं करना, खाना ना खाना, हम देखते हैं ना जी, ये क्यों निकला दरअसल, ये इसी अकीदे का कि अल्लाह का एक टुकड़ा पहले से हमारे अंदर मौजूद है, वो कौन सी है, वो रूह है। अब उसको जो छुपाए हुए है वो बदन है। ये बदन के मांग जितने भी हैं, शादी, जिनसी नौइयत के, खाने पीने, कपड़ा, बाद लोग अल्लाह वाले बनते बनते कपड़ा भी पूरा निकाल फेंक डालते, कितने नंगे अल्लाह वाले ही मालूम क्या, नंगे शाह बाबा कहते हैं कितने की। ये सब फसाद जो अकीदे का हुआ वो इसी वजह से हुआ कि बदन के एतबार से जो कुछ भी है वो सब का सब हम निकाल देंगे तो हम भी अल्लाह बन जाएंगे सीधे। यही अकीदा हिंदू का भी था, हिंदू समाज में भी क्या है, निर्वाण, हाँ, महात्मा, ये सब क्या है, एक आत्मा है जो हमारी गिजा को पूरा करती है, हम उसको निकालेंगे तो महात्मा बनेगी। वो महात्मा कभी कपड़ा भी सही नहीं पहना। ये सब अजीब फलसफे जितने भी है ना, ये पीछे इन्हीं का क्या है, बिगाड़ है। तो इस वजह से बिगाड़ को सुधार लो, अल्लाह के वजह से हमारी नस्लें महफूज हो जाएंगी। बच्चे बैठे सुन रहे हैं, तो सबसे पहली बात जो है, ये अकीदा कुरान और सुन्नत से साबित ही नहीं है कि अल्लाह की रूह हम क्या हमारे अंदर फूंकी गई। आप पूछेंगे सही आयत है कुरान में, फनफख्त फीही मिन रूही, या मुतकल्लिम, सीधा अपना है कि मैं अपनी रूह फूंक दूं। मैं पूछता हूं, ये पूरी कायनात अल्लाह की है नहीं है, अल्लाह ही की, तो इसका मतलब यह हुआ कि अल्लाह ही का जुज है, नहीं? तो यहां पर सिफत जो इजाफी तौर पर अपनी तरफ अल्लाह ने किया है, इसका मतलब यह नहीं कि नऊज़ बिल्ला अल्लाह के जुज में से अलग होकर हमारे बदन में आई, बल्कि इसका मतलब यह है कि यह मुअज्जज है, मुहतरम है, इस वजह से अल्लाह ने अपनी तरफ निस्बत की, वरना तो तमाम रूहें, बिल्ली की रूह है, चूहे की रूह है, वह भी अल्लाह ही की तो है। निस्बत क्यों दिया, इस वास्ते कि हमारा मुकाम बुलंद करना चाहता था, जैसे हजरत सालेह की ऊंटनी के सिलसिले में अल्लाह ने इस्तेमाल किया। देखिए हर ऊंटनी जो है वो अल्लाह की ऊंटनी है ना, है नहीं है, लेकिन अल्लाह ने किसी ऊंटनी को नाकतुल्लाह नहीं बोला, लेकिन हजरत सालेह की ऊंटनी को फरमाया فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها, अल्लाह की ऊंटनी। क्यों, वो आम जिस तरह ऊंटनियां पैदा होती है उस तरह मां के पेट से नहीं आई थी, वो पहाड़ के फटने से आई थी, तो एजाजन तकद्दुसन उसको अल्लाह ने कहा कि ये मेरी ऊंटनी। इसी तरह देखिए हर मस्जिद अल्लाह की मस्जिद है, लेकिन मस्जिद हराम काबतुल्लाह तकदीस के एतबार से बहुत ऊंचा है, तो हम इसको क्या बोलते हैं, बैतुल्लाह, काबतुल्लाह, अल्लाह का घर। हालांकि हर एक मस्जिद भी अल्लाह का घर ही है, लेकिन उसके लिए सिफत इजाफी अल्लाह ने क्यों दिया, उसकी तकदीस को बढ़ाने के लिए। तो इस हैसियत से बात बिल्कुल क्लियर हो गई कि जो रूह अल्लाह ने फूंका था आदम के जस्द खाकी में, वो रूह अल्लाह का हिस्सा नहीं थी। तो क्या थी भाई, अब सवाल है, बहुत अहम सवाल है, फिर क्या थी,
जब अल्लाह का हिस्सा नहीं थी तो क्या थी फिर? अल्लाह का हिस्सा बोल दिए तो क्या हो जाता? खालिक बन जाती। अल्लाह का हिस्सा नहीं थी तो फिर क्या थी? क्या भाई, कोई नहीं बोलता, सब जरा गहरे जाते ही सो गए। जिस ठंडा माहौल है पहले से अच्छे, इन्हें देखे तो बैठ को काटता रहे, बहुत नहीं बनी होता है, सो जाएंगे हमें, एक आधा घंटा खत्म हो जाए बोर्ड को चल जाएंगे। हैं, अल्लाह का हिस्सा नहीं थी तो फिर क्या थी? कौन बोले अल्लाह का हुक्म? हाँ, अच्छी बात है। बाज लोग इसमें भी फुसलाते हैं, देखो वो अल्लाह का हिस्सा तो नहीं, अल्लाह का हुक्म है। तो हुक्म को एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ शरीयत में, अम्र। हाँ, कुल इन्नल अम्र कुल्लुहु लिल्लाह। तो फरमाया बाज लोगों ने क्या किया, बाज सूफिया ने, रूह जो है आलम अमर की चीज है और जिस्म जो है वो आलम दुनिया की चीज है। इस वास्ते जैसे ही बंदा अलग हुआ यानी मर गया तो पहले जितना पावरफुल था उससे ज्यादा पावरफुल हो जाता था, कि पहले उन्हें आलम दुनिया में था जिससे वो जाना का तो भाग कर जाना, अपना जिस्म ले लेकर जाना। अब ले लेकर जाने कितने मिनट लगेंगे? उतने मिनट लगेंगे जैसे यहां से क्या है, अब मैसूर रोड को जाना बोले तो आधा घंटा लगेगा ले लेकर जाना हमें। लेकिन जब जिस्म और रूह अलग हो गई तो ये तो फना हो गया, आलम अमर हो गया। आलम अमर में वक्त नहीं लगता, तो आन की आन में रूह हो गया तो उन्हें वहां जाओ, यहां भी रहेंगे कहते, उसी टाइम वहां भी रहेंगे कहते। उसके वास्ते वो देखो वो क्या, वो सेमनी की फातिया, क्या की फातिया बोलते, वो खीर पुरान छटना कहते, उसमें हड्डी से गोशित पकाना कहते। क्या वो दावत में अब्दुल कादर जिलानी हाजिर होते कहते। अब हमें पूछे जी, एक किस वक्त में जुम्मे के रात को तुम्हें ईशा के बाद 10 जगह दावत रखते हैं, 10 जगह कहां से जगह रहेंगे, एक जगह ना जाने उन्होंने जिंदा से टाइम को देखिए जगह जाने होता उनके हाथ से। अब उन्होंने वफात पाए बाद 10 जगह कैसे जाएंगे? तो वो लोग क्या समझाए, देखो जब उन्होंने आलम दुनिया में थे नहीं जा सकते थे, आलम अमर में 10 जगह भी जा सकते थे क्योंकि आलम अमर में ही उन्होंने, अब खाली रूह है उनके पास, जिस्म नहीं है। रूह कहां होना भेजा, कहां होना आएगा? क्या बोले भाई मौलाना, ऐसे ही क्या है, अकायद बिगाड़ते हैं लोग। अब इंसान ऐसे फंस के रह जाता है। अब रहा यही अकीदा महफिल मिलाद का भी है, याद रखो इन्हें मिलाद मनाते कहते। तसव्वुर क्या है, वो मिलाद में सलाम पढ़ना और इन्हों सलाम पढ़ते ही कौन तभी बैठा चप्पल मार कर निकालेंगे उसे, क्योंकि तो अल्लाह के रसूल आपको नहीं कहते वहां कहा सलाम पढ़ते उस टाइम पो, इन गली के नकर पो डकर पो, यहां वहां गलाजत का पानी सैफन कने सब डाल लेता स्टेज ने डाल ले। को अकीदा क्या है, इन सलाम शुरू करते ही अल्लाह के रसूल आ जाते कहते महफिल मिलाद में, उसके से कौन भी बैठना नहीं, सब भी उठ को खड़ जाना। हमें पूछते हैं कि भाई ये किस टाइम पर 10 जगह मिलाद में सलाम पड़े तो कहां कहां भाई जाएंगे? तुम्हारे महफिल में वहां टेम्पो होता है, उनकी महफिल में वो टेम्पो सलाम पढ़ते, दूसरी मस्जिद में वो सब जुम्मा की फजर में क्या है कितने भरे हुए मस्जिद में या नबी सलाम शुरू कर लेते हैं, तो कौन सी मस्जिद जाएंगे? अब ये पूछो जवाब क्या था, अल्लाह के रसूल की रूह अब आलम अमर में है, जिस्म को जाने में वक्त लगता, अमर को जाने में कोई वक्त नहीं, कहां होना कब होना कितना होना जा सकता। इसी वजह से एक बदबख्त के पाकिस्तान का बहुत बड़ा क्या है, गुमराह तरीन फिरकों में का एक बड़ा बानी है, उन्हें तो क्या बोल डाला, अल्लाह के रसूल ट्रेन से आप परेशान खड़े थे कहते, इन्हें बुला लिया वो घर में जगा दिया गया, तो भी आई ना गलत पेन लगे थे बोल को अटक गया पेच। अब उनके लोग क्या हो गए, उससे मुतनफिर हो गए, खीरे तब क्या बोलता, तो अल्लाह के रसूल की नजर कमजोर थी कहने के लगा थे सोनो, हमें बोलते ही सबको नो आंखें देते बोलते ही तू दे या तो आंखें कमजोर करता है। क्या है असल में अकीदे की रात, मैं असल में क्या है, ये मैं हंसने के लिए नहीं कह रहा हूं, ये सब अकीदे को बिगाड़ने की राहें हैं जिसको समझना हमें जरूरी है, इंसान का अकीदा बन जाए।
मामला खत्म ही, कुछ भी ऊपर नीचे क्या है, उसकी कमियां हो जाए, अमल हो जाए, अल्लाह माफ करने वाला, या किसी ना किसी दिन जन्नत को चला जाएगा कम से कम, लेकिन अकीदा बिगड़ गया तो कभी नहीं जाएगा। तो ये समझने की चीज है असल में। तो पहली चीज है, ये आलम अमर भी नहीं है, ये भी गलत है जो आलम अमर कह देते हैं। फिर क्या है, इसीलिए कहते हैं हुसैन रहमतुल्लाह वगैरह इस सिलसिले में कि हमें एतकाद रखना चाहिए कि जिस तरह हम मखलूक हैं, हमारी रूह भी मखलूक है, खालिक का कोई हिस्सा नहीं, ना वो आलम अमर का मामला है, ना अल्लाह की रूह का मामला है, ना नऊज़ बिल्लाह। जिस तरह हमारी मखलूक है, इसी तरह रूह भी अल्लाह की एक मखलूक है, जिसको अल्लाह ने जिस्म में डाला तो हमारे अंदर जिंदगी आई, लेकिन उसको भी अल्लाह ने बनाया। पूछा गया दलील कुछ, कहा कि हाँ मरियम ने फरमाया, खाला रब्बु के हुआ अलैया हय्यिन वकद खलक्तुक मिन शय वलम तक शैया वकद खलक्तुक मिन कब्ल वलम तक शैया। कि पूछा गया मैं इसे बनाऊंगा, जैसे हजरत जकरिया के सिलसिले में आया कि उबड़ा पे मैं दुआ किया अल्लाह बच्चा दे, मैंने बच्चा होगा जी तुम्हें, अब पहले मांगे, लेकिन जब होगा बोले अल्लाह, हजरतिया पूछे अल्लाह अब कैसा होगा, मैं बुढ़ा होगा ना, मेरी बीवी बांझ है। ये इंसान की हैरत का मामला, पहले तो पूछे अल्लाह बच्चा दे, अल्लाह बोला बच्चा होगा तुम्हें, उल्टा सवाल कर दिए अल्लाह बच्चा कहाँ से होगा मुझे, मैं बुढ़ा मेरी बीवी बांझ। तो अल्लाह ने कहा कि हम तुम्हें बनाएंगे उसी तरह जिस तरह इससे पहले तुम कुछ भी नहीं थे, मिन कबल वलम तक शैया। तो मालूम हुआ कि एक दौर ऐसा था जिसमें दरअसल क्या है, हमारा जिस्म भी नहीं था, हमारी रूह भी नहीं थी। फिर इसके बाद हमारी रूह बनी, जिस्म नहीं था एक अरसे तक, फिर मां के पेट में आए तो वो जो लाखों लाख साल पहले जो रूह बनी थी वो लाके जिस्म में फिट कर दिया गया। अच्छा, इस मामले में तीसरी बहस देखो, गलत अकीदे वाले सूफिया ये जोड़ते हैं कि अल्लाह की सिफत इस वजह से भी बन गई कि रूह को मौत नहीं, अल्लाह को भी मौत नहीं। अब देखो अल्लाह ने रूह बना दी, अब कहां तभी मरती क्या, देखो इंसान दुनिया में मरता लेकिन जिस्म मरता रूह ऊपर जाती, रूह जिंदा रहती, उसी तो अजाब होता, उसी पर तो क्या है अजाब कबर है, सब चीजें हैं। यह और बात है कि उसका अलग मसला है, जिस्म पर भी उसके असरात होते हैं, नहीं होते हैं, होते हैं अलग बात, लेकिन रूह तो मरती नहीं। फिर कबर से उठेंगे वही रूह आके फिर ज्वाइंट होती, फिर हशर नसर सब होगा उसी रूह के साथ, फिर अल्लाह एक दूसरा जिस्म देंगे उसी रूह के साथ जन्नत चले जाएंगे, फिर उसके बाद दायमी तौर पर जन्नत या जहन्नम में वही ठिकाना है, तो फिर रूह कहां मरी। तो जब मरी ही नहीं, जो मरता नहीं वो अल्लाह। इस तरह एक तीसरा मुगालता डालते हैं, हालांकि ऐसी बात नहीं है। इस सिलसिले में रूह नहीं मरी ये बात हम मानते हैं, लेकिन अल्लाह की सिफत न मरना है न पैदा होना है, लेकिन रूह पैदा हुई। रूह मरती तो नहीं है, बस सही बात है, लेकिन अल्लाह की जो सिफत है वो कैसे है, ना अल्लाह पैदा हुआ है न मरता है। पर आप कोई पूछ सकता पैदा नहीं हुआ तो क्या था फिर, मालूम नहीं। अल्लाह अजल से है, अबद तक रहेगा, अल्लाह पैदा नहीं हुआ, हमेशा से हमेशा रहेगा। अब इस सवाल का जवाब तुम लाख तरीके से तुम्हारे अपने अपने ख्याल या अकल से सोचो, सिवाय गुमराही के कुछ नहीं आएगा। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बंदा पूछने लगेगा इसको किसने बनाया, इसको किसने बनाया, उसको किसने बनाया, यहां तक कि उसके जहन में शैतान वसवसा डालेगा और उसके जहन में आएगा अल्लाह को किसने बनाया। तो फरमाया कि अगर ये ख्याल आए तो ये शैतान का ख्याल है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ के फौरन निकल जाओ, ये सवाल आने का ही नहीं है। वो ना पैदा हुआ ना वो फना होगा,
लेकिन रूह में बात नहीं है, रूह पैदा हुई हाँ मरती नहीं है। अब कोई बंदा ये पूछ सकता है, देखो इस वाली सिफत के और कोई चीज है जिससे हम समझ सकें कि अल्लाह ने क्या किसी को पैदा किया फिर उसको फना नहीं है? हम कहते हैं हाँ जी मिसाल है। पूछेंगे कौन सी? मैं हमेशा मिसाल दिया करता हूं कि याद रखो, अगर कोई इस तरह से चकमा देना चाहे तो उसको कह दो कि हमारे साथ हमारी रूह नहीं मरती, तो ऐसे ही दो और चीजें हैं जो कभी नहीं मरती, एक जन्नत एक जहन्नम, जो बनाई तो गई है लेकिन फना नहीं। हमारा अकीदा है, अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा यही है, अल्लाह ने जन्नत को और जहन्नम को दोनों को बना चुका है और ला तनफियान कभी फना नहीं होंगी वो दोनों, क्योंकि वो फना हो गई तो फिर हमारी नेमतें फना हो जाएंगी ना, तो फना ही नहीं है वो, हमेशा से हैं, बस बनाई गई जैसे हमारी रूह बना दी गई। लेकिन इस सिफत की वजह से हम क्या कहेंगे, जहन्नम और जन्नत को अल्लाह का टुकड़ा या अल्लाह का हिस्सा कहेंगे? नऊज़ बिल्लाह, नहीं, वो अल्लाह की मखलूक है, जन्नत भी अल्लाह की मखलूक है, जहन्नम भी अल्लाह की मखलूक है, तो बेआईनी ही उसी तरह रूह अल्लाह की मखलूक है, खालिक की कोई सिफत नहीं है रूह। तो यहां पर जो सिफत इजाफी मिली कि फनफख्तु फीही मिन रूही, ये सिर्फ ताजीमन है, वरना तो अल्लाह का कोई हिस्सा नहीं। इसको अल्लाह ने आदम के जस्त खाकी में फूका तो वो एक शक्ल थी, उसको उसमें डाला। अब इस बात को समझने के लिए एक दूसरी बात बहुत अहम है जो हदीस में जिक्र कर दी गई है, वो बात क्या है? जैसा कि अभी वाह साहब ने कहा था कि वह आलम अमर है, तो आलम अमर यानी हुक्म, अमर का मतलब हुक्म देना, अल्लाह के हुक्म को तुम पकड़ सकते हो? समझ नहीं आ रही ना, हुक्म कैसे पकड़ेंगे? नहीं पकड़ सकते। ये आलम अमर की चीज नहीं है, ये एक मखलूक है, एक शय है। इसकी सबसे बड़ी दलील वो बराए इब्न आज़िब की रिवायत है जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि बंदा जब मौत का वक्त आरी होता है तो मलकुल मौत जब आते हैं, फरिश्ते जब आते हैं तो पूरे बैठ जाते हैं, यहां तक के उसके मौत का वक्त बराबर आ पहुंचता है तो मलकुल मौत आते हैं और उसकी रूह निकाल लेते हैं, अगर बंदा जन्नती है तो जन्नत के कफन में उसको लपेट देते हैं। तो रूह एक चीज है जिसे कफन में लपेटा जा सकता है। हाँ, ये और बातें हमें दिखती नहीं है लेकिन चीज है, वो शय है, उसको बाकायदा लपेटा जाता है, उसको हाथों हाथ लिया जाता है जैसा कि हदीस में है। फिर मलकुल मौत दूसरे फरिश्ते को देते हैं, दूसरे फरिश्ते तीसरे को देते हैं, तीसरे चौथे को देते हैं, यहां तक के पलक झपकने के अंदर वो सातों आसमानों तक पहुंच जाती है। तो रूह भी एक शय है, एक चीज है, अल्लाह की मखलूक है। वो चीज जब हमारे बदन में फिट होती है तो हम जिंदा कहलाते हैं, निकल जाती है तो मुर्दा कहलाते हैं। अच्छा, एक तीसरी वजाहत भी कर दूं और ज्यादा, जरा ये गहरी है समझने वालों के लिए, ना समझे तो छोड़ दें। ऐसा लगता है कि रूह की भी शक्ल होती है और वो शक्ल वही होती है जो तुम्हारी होती है। यानी गोया के गैर मरई तौर पर एक ऐसी चीज जिसे हम दिखाई नहीं देती लेकिन वो एक चीज है, और वो चीज सेम वही शक्ल की बहुत छोटी है जिस शक्ल के खुद आप हैं। तुम्हारी रूह तुम्हारी शक्ल की होती है। अब इस बात के तसव्वुर के लिए मैं आपको दलील दूं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम को पैदा किया तो हदीस में है कि अल्लाह ने एक बार पुश्त पे मारा तो एक मखलूक निकली पूरी की पूरी, और कहा कि अल्लाह ने कहा कि ये पूरी जन्नती है। फिर दूसरी मरतबा मारा तो एक पूरी मखलूक निकली, अल्लाह ने कहा कि ये जहन्नमी है।
फिर इन सब को मिला करके रूहों के इज्तिमा में अल्लाह ने वो अहद लिया जो सूरह आराफ के अंदर आया है कि अलस्तु का अहद, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, यह अहद लिया। तो जब पूरे रूहों का इज्तिमा था तो हजरत आदम को बिठा के दिखलाया गया कि ये तुम्हारी जुर्रियत है, औलाद है। हजरत आदम ने सबको देखा, ये सब मेरे बेटे हैं? अल्लाह ने कहा कि हाँ ये सब तुम्हारे बेटे हैं। तो कोई चीज थी जिसको देख के पहचानत हो रही थी, जिससे हजरत आदम ने हम सबको देखा। फिर इसके बाद उसी हदीस के तसलसल में आ रहा है कि एक रूह थी जिसके ऊपर दो नूरानी तौर पर चमकते हुए नूर थे जो चमक रही थी। हजरत आदम ने पूछा, ऐ अल्लाह ये कौन सा बेटा है मेरा? अल्लाह ने कहा ये तुम्हारा बेटा दाऊद है। हजरत आदम ने पूछा, ऐ अल्लाह इतना खूबसूरत बेटा, इसकी उम्र क्या है? कहा कि इसकी उम्र 7 साल है, बस 7 साल है। कहा कि अल्लाह इतना खूबसूरत तरीन मेरा बेटा, लेकिन उम्र इतनी कम, 7 साल। अल्लाह इसे 100 साल तो कर दे कम से कम, अगर इसकी उम्र नहीं बढ़ सकती तो मेरी उम्र में से 40 साल निकाल ले। तो अल्लाह ने कहा बात सही कहते हो? आदमी ने कहा कि हाँ हाँ बिल्कुल सही। तो अल्लाह ने कहा कि भाई दो फरिश्ते गवाह रहो, किताब कलम लाओ। दो फरिश्ते गवाह रहे और किताब कलम लाई गई और उसमें लिख दिया गया कि हजरत आदम ने फला वक्त में अपने बेटे दाऊद को 40 साल दे दिए, और दो फरिश्ते गवाह। फिर हदीस में आता है कि जब हजरत आदम की उम्र में अभी 40 साल कम थे, यानी रिवायतों में आता है कि 1000 साल में वो वफात पाए, तो 960 साल जब हुए मलकुल मौत आ गया। जब मलकुल मौत आ गया तो हजरत आदम ने पूछा कि अभी मेरे 40 साल बाकी नहीं है? फरिश्ते ने कहा आप 40 साल अपने बेटे दाऊद को नहीं दिए? आदम ने कहा नहीं दिए। आदम भूल गए, उनकी नस्ल भी भूल जाती है। तो इससे मालूम हुआ तो वो शक्ल भी गोया कि वही शक्ल होती थी जो शक्ल हमारी अपनी होगी, लेकिन उसका साइज दरअसल वो दुनिया के नाप में आने वाला नहीं है। वो कोई गैर मरई चीज होती है जिससे निकलने से ना दिखती है ना वजन कम होता है। लेकिन बात साइंसदानों ने कहा, मैं साइंस की बात कहता हूं कि बात साइंसदानों ने कहा कि बॉडी मरने से पहले और बॉडी के साथ जब हमने तोला तो दोनों में 20 ग्राम का वजन कम पाया। शायद वो रूह 20 ग्राम की हो। ये सब क्या ख्याली बात है, इससे कुरान हदीस का कोई लेना देना नहीं। मैंने सिर्फ आपको इजाफी तौर पर एक चीज दी, लेकिन है ये मखलूक, है ये चीज, और इस चीज का एक लिंक ये है कि ये जिस्म में दाखिल होती है तो जिस्म में जिंदगी आती है। तो अल्लाह ने ये रूह हजरत आदम के जस्त खाकी में फूंकी तो हजरत आदम उठ खड़े हो गए। अब हदीस की बात समझ लो, अल्लाह ने कहा कि जैसे ही मैं फूंक दूं ये लोग सजदे में गिर पड़ना, कौन? फरिश्ते सब के सब। लेकिन फसजदल मलाइका, सब मलाइका सजदे में गिर गए इल्ला इबलीस, सिवाय इबलीस के। तो अब इसमें दो बातें जहन में रख लीजिए। अल्लाह ने फरिश्तों को सजदे का हुक्म दिया, इबलीस को तो दिया ही नहीं था, फिर वो न किया तो क्या गुनाह किया? अब एक बहुत बड़ी बहस है कि इबलीस फरिश्ता था या नहीं, क्योंकि अल्लाह ने जिनको हुक्म दिया कि सजदा करो वो किनको हुक्म दिया? मलाइका को दिया। अब इबलीस वहां कहां से आ गया और वो न किया तो भी गलत क्या किया? अल्लाह ने तो उसे हुक्म दिया ही नहीं। ये दो बातें बड़ी समझने की। तो इसमें सबसे पहली बात समझ लीजिए
कि इबलीस, इसी वजह से बाज उलमा इस तरफ चले गए कि इबलीस फरिश्ता है, हालांकि बात सही नहीं है। सही तर बात यही है कि इबलीस जिन है, जिन्नातों में का एक जिन जिसका नाम इबलीस है, उसका नाम इबलीस है। और ये फरिश्तों में क्यों आ गया था, ये बड़ा कठिन सवाल है। वो वहां क्या कर रहा था, ये दरअसल क्या है, उसकी इबादत और उसकी अच्छाई की वजह से वो फरिश्तों के साथ रहने लगा था, लेकिन इसकी कोई ऑथेंटिक दलील हमें नहीं मालूम है। भरे कैफ वो वहां पर था, इतना ही हम बोल सकते हैं। लेकिन इस बारे में वो जिन नहीं फरिश्ता था, जिसके लिए सूरह तहफ की साफ आयत है, वइज़ कुलना लिलमलाइकति इस्जुदू लिआदम फसजदू इल्ला इबलीस काना मिनल जिन। हमने जब कहा कि फरिश्तों से कि सजदा करो तो सब ने सजदा किया, लेकिन इबलीस ने नहीं किया क्योंकि वो जिन्नों में से था, साफ साफ आयत है। इब्न अब्बास रहमतुल्लाह अलैह की एक और रिवायत है कि ये जिन असल में एक फरिश्तों का एक ग्रोह था जिसको अल्लाह ने कहा, कि भी एक बात आई है, लेकिन सही तर बात यह है कि वो जिन्नात में से था, वो फरिश्ता नहीं था, क्योंकि फरिश्ते मासियत कर ही नहीं सकते, बुराई कर ही नहीं सकते थे, नाफरमानी कर ही नहीं सकते थे, तो वो जिन्नात ही था। वहां किस वजह से आया, अल्लाह आला। जितनी रिवायतें कही जाती हैं कि वो अपने इल्म से आया था, वो अपने ये सब चीजें क्या हैं हमें मिलती हैं, लेकिन साफ नहीं है कोई भी, रिवायतें मुख्तलिफ भी हैं। अच्छा, तीसरी बात, जब फरिश्तों को हुक्म हुआ, इबलीस को हुआ ही नहीं हुक्म, तो उसने गलती क्या की, इस हैसियत से अरबी का एक सीगा, एक बात याद रख लीजिए, जब एक कौम मिन हैसुल जमा किसी को हुक्म दिया जाए, अगर वो उसमें से नहीं है लेकिन फिर भी जमात में शामिल है, तो वो उसको भी लागू होगी। जैसे फरमाया अय्युहल्लज़ीन आमनू ला ताकुलुर रिबा, ऐ ईमान लाने वालो सूद खाना छोड़ दो। अब औरतें नहीं, क्योंकि हमें तो ईमान लाने वालियां हैं ना, ये तो लाने वालों को बोले ना, हमें तो खा सकते हैं, नहीं नहीं तुम्हें अंडर में आ गए, तुम्हें थे अंदर पहले, क्योंकि क्या मर्द की मातहती में हमेशा औरत होती है, इस वजह से खिताब बहुत कम औरतों के लिए आया है, खिताब पूरा क्या है मर्दों के हिसाब से ही आया है, लेकिन वो तमाम कवानीन उनके वास्ते भी हैं। वैसे ही ये मुताबिकत में था, फरिश्तों के अंडर में था वो मामला, जब फरिश्तों को हुक्म हो गया, छोटे को भी हुक्म हो जाता ना जी, अलग बोलना क्या उसे, बोलते नहीं कि बड़ाज कर रहा है तुझे करने का, रे क्या मतलब, बड़ा कर रहा है तो छोटा भी कर डालना होता, मसला खत्म, उसे अलग बोलते नहीं। तो उस हैसियत से वो मिंगल था कि उसको भी हुक्म था, वो दरअसल जो छोटा हो को बड़ी बात करा, मैं आग से बना बोलता, हालांकि उससे बड़ी बात फरिश्ते बोल सकते थे, हमें नूर से बने, नूर क्या है आग से भी ज्यादा फजीलत वाला है, लेकिन वो नहीं बोले, जब बड़े कुछ नहीं बोले तो छोटा का यू बोलता, नहीं बोलना नहीं, हमें भी क्या बोलते है? बड़े बोलते तो हाँ, छोटे खामोश रहना, ये गलती उसकी, वो शिर्क नहीं किया, बड़ाई किया। सबसे पहला गुनाह जो हुआ सरदर्द, वो शिर्क नहीं, वो तकब्बुर, इसीलिए अल्लाह ने तकब्बुर को बहुत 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 क्या है बड़ी सजा रखी। हदीस में आता है कि जो मुतकब्बिर लोग दुनिया में जिंदगी गुजारते हैं, अल्लाह उनको हशर के मैदान में चूंटी बना के उठाएगा, तो सबको मालूम हो जाए, जो भी देगा पहचान लेगा ये मुतकब्बिर था, बड़ा बड़ा मैं, वो मैं का जो सीखा इस्तेमाल है यही है, वो चूंटी आज जा रही है। दूसरी हदीस में अलकिबरिया और रिदाई, तकब्बुर मेरी चादर है जो मुझे जेब देती है, मेरा लिबास है तकब्बुर, मेरे अलावा कोई और तकब्बुर करे मैं उसको फाड़ के रख दूंगा, टुकड़े टुकड़े करके रख दूंगा। वही हाल हो रहा है जितने मुतकब्बिरीन साबिकीन जो गुजरे हैं तारीख इस्लाम में, या उससे पहले तारीख इंसानियत में देख लो, अल्लाह ने उनके टुकड़े करके रख दिए, नामो निशान मिटा दिया, बल्कि इबरत का नमूना बना दिया। फिरौन को देख लो, जो अना रब्बुकुमुल आला कहा था, लेकिन अल्लाह ने उसको छोड़ा,
नहीं, आज भी इबरत का निशाना बना हुआ है। तो वो तकब्बुर अल्लाह को पसंद नहीं है, यही काम शैतान ने किया। फसजदू इल्ला इबलीस अबा, तो उसने क्या क्या, काला असजुदु लिमन खलकता तीला, मैं एक मिट्टी के इंसान को क्या सजदा करूं। बस वहां से मामला अलग हो गया। अब जिस एतराज को वरिष्ठों ने पहले कहा था कि ऐसी मखलूक को क्यों पैदा करता है जो दरअसल क्या करेगी, खून खराबा करेगी, फसाद करेगी, एक दूसरे को मारेगी, तो इन सब के मामले हो जाने के बाद फरिश्ता सजदा करवा लेने के बाद और शैतान इबलीस बन जाने के बाद उस मामले को हल किया अल्लाह ने, ताकि फरिश्तों के दिल से वो मामला दूर हो जाए, वो शक, और उन्हें इत्मीनान हो जाए, उन्हें मामला सीधे तौर पर मालूम हो जाए कि इंसान कौन है। तो वो चीज वही जोड़ दी गई जहां से मैंने आयत शुरू की थी, सूरह बकरा की 30 नंबर की आयत। وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً, याद करो वक्त जब तुम्हारे रब ने मलाइका से कहा था कि मैं एक खलीफा बनाने वाला हूँ। قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ, फरिश्तों ने कहा कि क्यों ऐसी मखलूक को तो बनाता है जो झगड़ा करेंगे, एक दूसरे को कत्ल करेंगे। وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ, और हम तो तेरी तकदीस, तेरी तमहीद बयान करने के लिए पहले से मौजूद हैं। तो अल्लाह ने कहा काला इन्नी आलमु माला तालमून, जो मैं जानता हूं वह तुम नहीं जानते। अब इसका दरअसल जो बात रख दी गई, इस बात को इंसानियत के ऊपर से मिटाना चाहता था, तो रब ने दूसरी आयत में फरमाया वह अल्लम आदम अल अस्मा, तुमने कहा था ना क्यों मैं मखलूक को पैदा कर रहा हूं जो मारेगी, जो फसाद फिलर्स करेगी, जो कत्ल करेगी, अब सुनो क्यों कर रहा हूं मैं। अब उसके लिए एक नया स्टेज तैयार किया गया इंसानियत का, जो हमारे ऊपर एक धब्बा लगा था ना फरिश्तों के जरिए से, एक कमेंट्स हुआ था ना कि खून खराबा, नहीं नहीं, ये इंसान इसके अलावा भी बहुत मुकद्दस है। उसकी गोया की एक धाक बिठाई गई मलाइका पर, वो धाक क्या है, कैसे है, इंशाल्लाह वो अगले माह हम सुनेंगे। वक्त क्या है, बहुत हो चुका है और आप भी सुन सुन के सुन होते जा रहे हैं, मुझे बाद में क्या एम्बुलेंस लेके जाना पड़ेगा तो मुश्किल हो जाएगी। तो इंशाल्लाह क्या इस बात को, लेकिन मैंने कहाँ छोड़ा, याद रखो इसका तसलसल चलेगा इंशाल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला जो कुछ सुना है अमल की तौफीक भी दे और हमसे राजी राजी हो जाए, हम सबको इसी तरह इकट्ठा जन्नतुल फिरदौस में फरमाए। अदा वबिल्लाहि तौफीक सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद, अस्अलुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ذنبٍ فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته।